Morning students, how are you all? Well, yesterday we had gone with the story of The Sound of Music. A multi-musician Evelyn Glennie listened to sound without hearing it. And I hope you all got that story. After the story, I had submitted to one worksheet. This worksheet mein maine aapko bataya tha that what you have to do is, there are few points, very very small points, which helps you to remember and recall the entire story. And I send you one message also into that do this in front of the mirror. Aap mein se jinhone kiya hai, I'm very happy to see that. Aur jinhone nahi kiya hai, I again request you to go through this. I'm telling you, this is one of the most perfect practice of build up your confidence, and it is to improve your reading practice. So dear students, as I told you, tomorrow we'll go with the question answers of this particular chapter. Here the first is thinking about the text, page number 20. The first is answer these questions in a few words or a couple of sentences each. So the first question is, how old was Evelyn when she went to the Royal Academy of Music? Jab Evelyn Royal Academy of Music ke liye ja rahi thi, to how old she was, uski age kya thi? Answer is, Evelyn was not even 17 when she went to the Royal Academy of Music. देखिए students, इसमें answer ऐसा भी हो सकता है कि she was 17 when she went to the Royal Academy of Music. But why we have written in the way Evelyn was not even 17? आपने story में सुना होगा, she was very excited and she is feeling the vibration of the coming train into the underground platform. और वो बहुत एक्साइटेड इस बात को लिखी थी कि फर्स्ट टाइम शी इज गोइंग टू द रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक इन लंदन. सो अगर हम इस तरीके से लिखते हैं, इट गिव्स अ बेटर इम्पैक्ट, इट गिव्स द प्रेशर, वी कैन से इम्पैक्ट ऑन दैट पर्टिकुलर एज की एवलिन की एज, शी वॉज नॉट इवन 17 व्हेन शी वेंट टू द रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन वॉज हर डीफनेस फर्स्ट नोटिस, उसके न सुनने वाली बात को पहली बार कब नोटिस किया गया. When was it confirmed, वो कब कंफर्म हुआ. Her deafness was noticed. देखिए अब इसमें थोड़ा ग्रामर को भी साथ में लेके चलिए. Her deafness was noticed when she was 8 year old, जब वो 8 साल की थी जब उसके न सुनने वाली बात का पता चला. She was confirmed by the time she was 11, और जब वो 11 साल की थी तब उसने कंफर्म किया कि वह सुन नहीं सकती, शी इज डीप. तो द नेक्स्ट पार्ट इज आंसर ईच ऑफ दिस क्वेश्चन इन अ शॉर्ट पैराग्राफ 30 to 40 words. व्हाट इज दैट, हु हेल्प हर टू कंटिन्यू विद म्यूजिक, व्हाट डिड ही डू एंड से. आपको याद होगा मैंने स्टोरी में बताया था, एक रॉन फॉर्ब्स थे परसिस्टेंट. जब उसने सोचा था कि मैं म्यूज़िक को अपना पैशन बनाऊंगी, तो सबसे पहली प्रॉब्लम आई थी कि उसको दूसरी टीचर्स ने डिस्करेज किया था, उसको मोटिवेट नहीं किया था. ओनली रॉन फोर्ब्स परसुएशनिस्ट हेल्प्ड हर टू कंटिन्यू विद म्यूज़िक. पहला क्वेश्चन पूछा है, हु हेल्प्ड हर टू कंटिन्यू विद म्यूज़िक, सो विल राइट रॉन फोर्ब्स एंड ब्रैकेट में लिखे परसुएशनिस्ट हेल्प्ड हर टू कंटिन्यू विद म्यूज़िक. What did he do and say, उसने क्या किया और क्या बोला. He spotted her potential and said, उसने उसकी quality, उसके potential को पहचाना और बोला, don't listen through your ears, try to sense it some other way. आप कानों से सुनने की कोशिश मत करो, लेकिन इस sound को किसी other तरीके से महसूस करो. He began by tuning 2 large drums to different notes. उसने दो बड़े ड्रम्स को डिफरेंट नोट्स में बजाया जिसको उसने फील किया था. समझ में आया बेटा. ओके, नेक्स्ट इज नेम द वेरियस प्लेसेस एंड कॉसेस फॉर ईच फॉर विच एवलिन परफॉर्म्स. वो अलग अलग जगह और कॉस मतलब रीजंस जहां उसने एवलिन ने परफॉर्म किया. एवलिन परफॉर्म्ड फ्री कॉन्सर्ट्स इन प्रिजंस एंड हॉस्पिटल्स. उसने फ्री में जेल में व हॉस्पिटल्स में भी अपने कॉन्सर्ट्स दिए थे. शी मेड म्यूजिक हर लाइफ एंड परफॉर्म्ड मैनी रेगुलर कॉन्सर्ट्स. उसने म्यूजिक को अपनी लाइफ मान लिया था और उसने बहुत सारे कॉन्सर्ट्स दिए. सो दीज आर द टू क्वेश्चंस ऑफ 30 to 40 मार्क्स. एंड द थर्ड पार्ट इज
answer the questions in 2 or 3 paragraphs, 100 and 150 words. Who does Evelyn hear music? Sorry, it's how does Evelyn hear music? Evelyn music कैसे सुनती थी? पूरी स्टोरी आपको अच्छे से याद है, इसको रीड कर लेते हैं. Evelyn became deaf by the time she was 11. जब वो 11 साल की थी तब वो deaf हो गई थी. But she did not give up. लेकिन उसने अपने आप को ख़त्म नहीं किया, उसने अपने आप को समर्पित कर दिया था म्यूज़िक के लिए. She was determined to lead a normal life and pursue her interest in music. उसने सोच लिया था कि वो एक आम आदमी की ज़िंदगी जिएगी, किसी हैंडीकैप्ट की लाइफ में नहीं जाएगी, और उसने म्यूज़िक को अपना इंटरेस्ट या पैशन बनाया था. रॉन फॉर्ब्स से पर्सन स्पॉटेड हर पोटेंशियल. रॉन फॉर्ब्स ने उसके पोटेंशियल को पहचाना. ही आस्क्ड हर नॉट टू लिसन थ्रू ईयर्स बट ट्राई टू सेंस इट सम अदर वे. उसने बोला कि आप इसको सुनो मत, लेकिन किसी और वे में इस साउंड को फील करो. शी रियलाइज शी कुड फील द हायर ड्रम्स फ्रॉम द वेस्ट अप एंड द लोअर वन फ्रॉम द वेस्ट डाउन. उसने उस चीज को, जो दो साउंड्स आ रहे थे, उसने फील किया कि एक नोट्स तो उसको अपर वे में सुनाई दे रहे, एक रेस्ट वेस्ट के नीचे सुनाई दे रहे. इट मीन्स टू डिफरेंट पार्ट्स को, उसने टू डिफरेंट नोट्स को सुना. फोर्ब्स रिपीटेड द एक्सरसाइज एंड सून एवलिन डिस्कवर्ड दैट शी कुड सेंस सर्टेन नोट्स इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी. फोर्ब्स ने, रॉन फोर्ब्स ने उसी म्यूजिक को दोबारा बजाया, कई बार प्रैक्टिस करी और उस चीज को एहसास दिलाया कि डिफरेंट नोट्स को वो डिफरेंट वे में कैसे सुनती है. इसमें एवलिन ने महसूस किया कि वो डिफरेंट नोट्स को अपने बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में फील कर रही है. शी लर्न टू ओपन हर बॉडी एंड टू माइंड टू साउंड्स एंड वाइब्रेशन. उसने अपने आप को साउंड के वाइब्रेशन से एक्सेप्ट करने के लिए ओपन कर लिया था. शी हरसेल्फ एक्सप्लेन इट पोर्स इन थ्रू एवरी पार्ट ऑफ माय बॉडी. उसने खुद ने कहा कि अब ये संगीत मेरे शरीर के हर अंग में, हर पार्ट में, हर जगह बसता है. इन टिंगल्स इन द स्किन, माई चिक बोन्स एंड इवन इन माई हेयर. मेरे बालों में, मेरे चिक बोन्स में, मेरे हेयर्स, एवरीवेयर. नाउ एवरीवेयर देर इज म्यूजिक. शी स्टार्टेड फीलिंग द म्यूजिक. वैन शी प्लेड ऑन द जाइलोफोन शी कुड सेंस द साउंड पासिंग अप द सिक इन टू द फिंगर स्ट्रिप. जब वो जाइलोफोन बजाती थी तो उसके हर डिफरेंट नोट्स को वो डिफरेंट फिंगर्स में, डिफरेंट वे में फील करती थी थ्रू वाइब्रेशंस. शी कुड फील द रेजोनेंस फ्लोइंग इन टू हर बॉडी. और अपने पूरी बॉडी में उस फ्लो का मूवमेंट फील करती थी. ऑन द वुडन फ्लोर शी यूज टू रिमूव हर शूज सो दैट द वाइब्रेशन में पास थ्रू हर बियर फीट. और उसने स्लोली स्लोली, उसने ये कहा कि जब भी मैं कॉन्सर्ट्स में जाती थी तो मैं अपने शूज उतार देती थी, जिससे जो बियर मेरे फीट से है उससे मेरे लेग्स में वाइब्रेशंस महसूस हों. तो स्टूडेंट्स, ये हमारे आज के क्वेश्चंस. हमने सेशन पूरा कंप्लीट किया है, आपको इनको नोट डाउन करना है. यू पीपल हैव टू नोट डाउन इनटू द नोटबुक. देन टुमारो अगेन आई विल कम विद सम डिफरेंट. मोस्ट प्रोबेबली विल स्टार्ट विद द सेकंड पार्ट, बिस्मिल्लाह खान. सो आई होप यू ऑल हैव गॉन थ्रू दिस. इन केस ऑफ एनी कन्फ्यूजन, एनी प्रॉब्लम, यू कैन शेयर योर व्यूज टू द मेल आईडी टू मी. और okay, one very important message, my dear students. I have sent one link to you in which you have to create your own mail ID और आपको उसमें अपनी mail ID देनी है. ये हम इसलिए कर रहे हैं कि अब हम Google Meet पे पढ़ रहे हैं, अब हम Google Classroom में जाएंगे. Google Classroom में मैं आपको worksheets दे सकता हूँ इन द फॉर्म, जैसे आपको क्लासेस में वर्कशीट्स मिलती हैं वैसे वर्कशीट्स दूंगा. उसमें क्वेश्चंस आप मुझे रिटर्न कर सकते हैं, मैं आप लोगों की एक्सरसाइज चेक कर सकता हूँ. सो आपको मेल आईडी दिया है, उसको बनाएं. अगर आपका मेल है तो आप मेल आईडी उसे मेंशन कर दें, नहीं है तो जस्ट क्रिएट ए मेल आईडी एंड सेंड इट इन टू द फॉर्म. ओके स्टूडेंट्स, गुड बाय. जस्ट गो थ्रू दिस. एनी कन्फ्यूजन यू कैन आस्क मी एनी टाइम, एज आई टोल्ड यू. बाय. गुड बाय.